बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद नदीम और मेरे चैनल का नाम है एम नदीम एसएन फैशन और मेरी दुकान लाहौर में आज़म मार्केट में है। ठीक है, और मेरी दुकान का जो मुकम्मल एड्रेस है पाकिस्तान मार्केट, दाता ब्लॉक, दुकान नंबर 237। जी व्यूअर्स, मेरे कई कस्टमर मुझे कहते हैं आप सादे सूटों की सिर्फ वीडियो बनाते हैं, कढ़ाई वाले सूट की बनाया करें। तो आज से मैं एक वीडियो कढ़ाई वाले सूट की और एक वीडियो सादे सूट की बनाया करेंगे। ठीक है, मेरे पास आई है सुप्रीम करंडी कढ़ाई में, काफ पट्टी पे आया है ये सूट और बड़े प्यारे इसके कलर आए हैं और रेट भी इसका बहुत मुनासिब है। ये करंडी है, अपना करंडी सूट होता है, सुप्रीम करंडी फाइन कपड़ा होता है और इसी कलर की, कपड़े की, हर चीज़ की गारंटी होती है और ये माशाल्लाह बहुत बिकते हैं आजकल। ये और इसका रेट है 975 रुपये। जी, 975 रुपये का सूट है ये और ये करंडी होती है, कफ वाला सूट होता है, बड़ा बिकता है आजकल ये। और ये हमारी अपनी प्रोडक्शन है एसएन फैशन के नाम पर। ये हमारी अपनी कढ़ाई, अपनी पैकिंग होती है, अपना हमारा माल पैक होता है। ठीक है, नहीं हम बाजारी माल हो ना, उसमें पता नहीं होता क्या है क्या नहीं है। ये अपनी कटिंग, अपनी पैकिंग होती है, सारी कढ़ाई तक हमारी अपनी होती है। ठीक है व्यूअर्स, इसके कलर इसके सारे ही खूबसूरत है, हटके चीज़ है और माशाल्लाह इसकी कलर स्कीम इसकी बहुत प्यारी है। ठीक है व्यूअर्स, और इसका रेट है 975 रुपये। जी व्यूअर्स, आए मैं इसका वो कलर दिखाता हूँ। जी व्यूअर्स, ये है एसएन फैशन, हमारी अपनी ब्रांड है, अपना ब्रांड का सूट है, हमारी अपनी प्रोडक्शन है। ये कढ़ाई के ऊपर सूट होता है और उसमें कलर सारे ही खूबसूरत हैं। ठीक है, जैसे इसकी पिक्चर बनी है ऐसे ये सूट बनेगा। काफ आएंगे, बैन आएगी और ये पट्टी आएगी इसकी। ठीक है, ये चीज़, ये व्यूअर्स, ये हमारी अपनी प्रोडक्शन है, इसमें कलर सारे ही खूबसूरत हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 और ये 12। जी व्यूअर्स, 12 कलर हैं इसमें और कलर स्कीम इसकी सारी ही खूबसूरत है, बड़े प्यारे कलर इसमें हैं। ठीक है, और ये इसके सारे ही कलर बड़े अच्छे होते हैं इसमें। ये माशाल्लाह हमारी हिट आइटम है, बहुत बिकता है आजकल ये, क्योंकि शादी ब्याह की आइटम है, बड़ा चलता है। ये करंडी के मेन कलर आ जाता है। ठीक है व्यूअर्स, ये चीज़, ये मेन करंडी का कलर आ गया है, इसका क्रीम और वाइट इसका मेन कलर होता है करंडी का। ठीक है व्यूअर्स, ये सुप्रीम करंडी होती है, बहुत फाइन कपड़ा होता है और ये माशाल्लाह बहुत ही ज़्यादा बिकता है आजकल ये। ठीक है व्यूअर्स, जैसे इसकी पिक्चर बनी है ऐसे ही ये तस्वीर बनी है, ये चीज़ ऐसे ये सूट बनेगा। कफ आएंगे, बैन आएगी और ये पट्टी आएगी। ठीक है व्यूअर्स, ये करंडी के ऊपर कढ़ाई की हुई है इसकी और हमारी सारी अपनी प्रोडक्शन है। ठीक है, ये चीज़, कलर इसके सारे ही खूबसूरत है और हटके कलर स्कीम है। और हर वीडियो की तरह इस वीडियो में मेरी यही ऑफ़र है, अगर इसमें 12 कलर हैं आप अपनी मर्ज़ी के 5 कलर ले सकते हैं। 10 कलर हों आप अपनी मर्ज़ी के 5 कलर ले लें, 12 कलर होंगे उसमें से भी आप अपनी मर्ज़ी के 5 कलर ले लें, ताकि आपकी थोड़े पैसों में ज़्यादा वैरायटी बन जाए। ठीक है व्यूअर्स, ये चीज़, क्योंकि इंशाल्लाह हमारा मिशन है कि हमने दूसरे भाइयों को भी साथ लेके चलना है, ताकि अल्लाह पाक की बरकत हो, रहमत हो हम पर। ठीक है, ये व्यूअर्स, ये आपकी थोड़े पैसों में ज़्यादा वैरायटी बन जाएगी। इसमें 5-5 सूट की ऑफ़र इसमें नहायत मुनासिब है और माशाल्लाह बड़ी रनिंग इस चीज़ की होती है और ये बहुत माल बिकता है आजकल ये। ठीक है, मेरे कई कस्टमर मुझे ना कमेंट्स करते थे कि आप अपना कढ़ाई वाले सूट की भी वीडियो बनाया करें, तो आज से मैंने सोचा कि एक कढ़ाई वाले सूट की वीडियो बनाऊँगा और एक सादे सूट की वीडियो बनाया करूँगा। ठीक है व्यूअर्स, इसके सारे ही कलर हैं और इसका रेट बहुत ही मुनासिब है। जी, इसका रेट सिर्फ़ और सिर्फ 975 रुपये। जी, करंडी है, सुप्रीम फाइन कपड़ा इसका होता है और 975 रुपये का सूट है ये और ये माशाल्लाह बहुत बिकता है। शादी ब्याह की आइटम है, लेने देने के लिए भी चीज़ ज़्यादा चलती है आजकल ये। मुझे पहना बड़ा खूबसूरत लगता है, डिसेंट सा सूट है और माशाल्लाह बड़ा बिकता है आजकल ये। जी व्यूअर्स, ये इसके कलर थे और ये मेरे पास आज ही आर्टिकल आया, माशाल्लाह बहुत रनिंग वाली चीज़ है। ऐसे इसका माल आता है और ऐसे बिक जाता है, माशाल्लाह बहुत बिकता है आजकल ये। सिंपल सा डिसेंट सा डिज़ाइन इसका बना हुआ है और हमारी एसएन फैशन की हमारी अपनी ब्रांड है, हमारा अपना माल अपना तैयार होता है सारा। ठीक है व्यूअर्स, और इसका रेट भी बहुत मुनासिब है, 975 रुपये का सूट है और माशाल्लाह बहुत बिकता है आजकल ये। जी व्यूअर्स, कलर इसके सारे ही खूबसूरत हैं और बहुत फाइन आइटम है और ये माशाल्लाह बड़ी रनिंग वाली चीज़ है और बहुत बिकता है आजकल ये। ठीक है व्यूअर्स, ये हमारी अपनी प्रोडक्शन है
एसएन फैशन के नाम पर। हमारी अपनी कढ़ाई की होती है इस पर, और हमारा अपना ब्रांड है ये, ठीक है व्यूअर्स। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ताकि मेरा हौसला बना रहे और आपको हर रोज़ नई से नई वीडियो मिल सके, ठीक है व्यूअर्स। आप इसे लाइक करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं इसलिए कि इसमें आपका फ़ायदा है। जो बंदा नया कारोबार करने का सोचता है उसका भी जहन बन जाता है कि नहीं यार मैं अपना कारोबार करूं, अल्लाह पाक मुझे भी तौफीक दे कि मैं भी अपने पाँव पे खड़ा हो सकूं, ठीक है व्यूअर्स। अल्लाह पाक आपको बरकत दे, ठीक है व्यूअर्स। ये व्यूअर्स इसके मेन कलर है क्रीम और वाइट, करंडी का मेन कलर होता है, ठीक है व्यूअर्स। और ये माशाल्लाह बहुत चलता है क्रीम और वाइट का, वो करंडी का जो है कलर, इसका लेने देने के लिए भी कलर बहुत चलता है और पहना बड़ा खूबसूरत लगता है ये, ठीक है व्यूअर्स। ये था मेरा आज का आर्टिकल। आखिर आपको अच्छी सी बात करना चाहूँगा, हम मुसलमान हैं, हमें चाहिए ईमानदारी से, ध्यानदारी से कारोबार करें ताकि अल्लाह पाक आपको आप कारोबार में रहमत करे, बरकत करे, ठीक है व्यूअर्स। तब तक भाई को इजाज़त दें, अल्लाह हाफिज़।